أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بدلے بلاؤ کعبہ ایمان نہ بدلا جائے آج کے اس نئے ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قادیانی ملہم عبد القادر کے ساتھ مناظروں کا ایک سلسلہ شروع کیا جس میں ہفتے میں دو مناظرے ہوتے تھے، ایک میں موضوع ہماری پسند کا اور ہمارا منتخب کیا ہوا ہوتا تھا، جبکہ اگلی نشست میں موضوع ہمارے مخالف، ہمارے مخاطب قادیانی جماعت سے تعلق رکھنے والے قادیانی ملہم عبد القادر کی پسند کا موضوع ہوتا تھا. وہ سلسلہ آگے بڑھا، کچھ مصروفیات کے باعث اس سلسلے میں کچھ تاخیر کا بھی شکار ہوا، سلسلہ رکا بھی، لیکن الحمدللہ آج وہی افہام و تفہیم کا سلسلہ، مکالمے کا سلسلہ دوبارہ سے شروع ہو گیا الحمدللہ. کمنٹ میں دیکھ رہا ہوں کچھ ساتھی کہہ رہے ہیں کہ میری آواز میں پرابلم ہے. عبد القادر آپ اپنا مائک ان میوٹ کریں اور پھر مجھے بتائیں کیا آپ کو میری آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ جی فی الحال آپ کا آواز ٹھیک آ رہی ہے. ساری ابھی جو کچھ بولا ہوں بالکل آپ کو ٹھیک آواز آئی ہے؟ نہیں، شروع میں نا تھوڑا سا کٹ ہو رہی تھی، لیکن اب ٹھیک ہے. اچھا الحمدللہ، اللہ کرے کہ اب آگے ٹھیک ہی رہے. تو آخری جو ہمارا مناظرہ ہوا تھا اس چینل پہ غالباً نساء کی ایک آیت 69 پہ بھی ہوا تھا، آخری وہ ہوا تھا، اور وہ ہماری پسند کا موضوع تھا، اور ہم نے وہ بھی ان کے سپرد اس لیے کیا تھا کہ اجراء نبوت پہ قادیانی حضرات کو بڑا شوق ہوتا گفتگو کرنے کا. بہرحال آج کا موضوع ہمارے مخالف، ہمارے مخاطب قادیانی جماعت سے تعلق رکھنے والے ملہم عبد القادر کا منتخب کیا موضوع ہے. میں مائک عبد القادر کے ہینڈ اوور کرتا ہوں اور ان سے میں گزارش کروں گا کہ آپ اپنا موضوع بھی بتا دیں، موضوع سے متعلق اپنا دعویٰ بھی بتا دیں، اور اس پر آپ گفتگو شروع کریں. جزاکم اللہ. موضوع جیسا کہ لکھا ہے وہ مسئلہ جہاد ہے، اور اس کے اوپر میرا دعویٰ ہے، میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. جہاد بالسیف دفاعی ہے. ہندوستان میں جب انگریز کی حکومت تھی اس کے خلاف جہاد اور قتال کرنا حرام تھا. ہندوستان پر حکومت انگریز سایہ خدا ذوالجلال تھی. امریکہ اور اسرائیل کے خلاف جہاد حرام ہے، یہ میرا دعویٰ ہے، اور انشاءاللہ اس کو آج ثابت کر لیتا ہوں. سب سے پہلے میں آپ کے سامنے قرآن مجید، فرقان حمید، برہان رشید، یہ خدا کا کلام ہے. اس میں سورۃ الحج جو سورۃ نمبر 22 ہے اور آیت نمبر
39 اور 40, آیت نمبر 40 میں پڑھ رہا ہوں. یہ آیت نمبر 40 کس اعتبار سے, سورت نمبر کون سی آپ نے بتائی ہے؟ سورت الحج. جی جو سورت نمبر 22 ہے, 22. جی بالکل ایسے ہی ہے. اور دو آیت پڑھ رہا ہوں, 39 اور 40. یہ آپ کے قادیانیوں کی ترتیب کے مطابق ہے, ہماری مسلمانوں کی ترتیب کے مطابق؟ یہ مطلب یہ آپ کے ترتیب کے مطابق ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ قرآن جو ہے وہ جو وہ والے. اچھا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم. نہیں ہے بات سنو بھائی, قرآن ٹھیک پڑھ لو ورنہ قرآن کا نام نہیں لینا. آپ نے قرآن کی بات کیا, میں یہاں پہ میں نے یہ نہیں کہا کہ آپ کا قرآن کون سا, ہمارا کون سا, مرزا قادیانی قرآن سے متعلق کیا کہتے ہیں. میں نے یہ بات کر کے گفتگو کی ڈائریکشن چینج کرنے کی کوشش نہیں کی, حالانکہ میرے پاس بڑا بہترین موقع تھا. قرآن پاک اگر پڑھنا ہے, ٹھیک لفظوں میں پڑھنا ہے تو پڑھو, غلط نہ پڑھنا. میں ایک منٹ بھی برداشت نہیں کروں گا, آپ کا سب کچھ برداشت کروں گا لیکن کسی قسم کی بدتمیزی نہیں برداشت کروں گا. یہ ظلمونی ہے, ظلمونی ہے. اگر آپ کو عربی عبارت نہیں پڑھی جا رہی, قرآن نہیں پڑھنا آتا, نہ پڑھو, آپ اس کا ترجمہ پڑھ لو. اچھا میں کیا پڑھ رہا ہوں وہ ذرا بتا دے. آپ نے کہا اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا, ظلموا نہیں ہے یہ ظلموا ہے. اچھا ظلموا نہیں, ظلموا نہیں نا, ظلموا ہے. ظلموا جی, ٹھیک ہے جی. وَإِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ. اچھا اس کا ترجمہ بھی میں پڑھ لیتا ہوں. ان لوگوں کو جن کے خلاف قتال کیا جا رہا ہے, قتال کی اجازت دی جاتی ہے کیونکہ ان پر ظلم کیے گئے, اور یقیناً اللہ ان کی مدد پر پوری قدرت رکھتا ہے. یہ ایک قرآن مجید کی آیت ہے, اور اس سے میں یہ آپ کے سامنے ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ قتال, جہاد جو قتال والا شکل ہے, وہ ان لوگوں کے خلاف جائز ہے, ان لوگوں کے خلاف کرنا کی اجازت ہے جو تم سے لڑ رہے ہیں, جو تمہارے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. یہ قرآن مجید کا حکم ہے. اب میں جو ہے ہمارا حضرت صاحب حضرت مرزا غلام احمد علیہ الصلوۃ والسلام کی موقف بھی آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. یہ روحانی خزائن ہے, جلد 8 صفحہ نمبر 62 ہے, 62, اور کتاب کا نام ہے نور الحق. نور الحق ہے کتاب کا نام. اس میں حضرت صاحب فرماتے ہیں, سو جاننا چاہیے کہ قرآن شریف یوں ہی لڑائی کے لیے حکم نہیں فرماتا, بلکہ صرف ان لوگوں کے ساتھ لڑنے کا حکم فرماتا ہے جو خدا تعالیٰ کے بندوں کو ایمان لانے سے روکیں اور اس بات سے روکیں کہ وہ خدا تعالیٰ کے حکموں پر کاربند ہو اور اس کی عبادت کریں, اور ان لوگوں کے ساتھ لڑنے کے لیے حکم فرماتا ہے جو مسلمانوں سے بے وجہ لڑتے ہیں اور مومنوں کو ان کے گھروں اور وطنوں سے نکالتے ہیں اور خلق اللہ کو جبرن اپنے دین میں داخل کرتے ہیں اور دین اسلام کو نابود کرنا چاہتے ہیں اور لوگوں کو مسلمان ہونے سے روکتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن پر خدا تعالیٰ کا غضب ہے, اور مومنوں پر واجب ہے جو ان سے لڑیں اگر وہ باز نہ آئے. یہاں سے بھی حضرت صاحب نے وہی قرآن کی آیت کی تائید فرمائی کہ ان لوگوں کے ساتھ لڑو جو تمہارے ساتھ لڑ رہے ہیں بے وجہ, جو تمہارے ساتھ ظلم کر رہے ہیں, جو تمہیں اپنے گھروں سے نکال رہے ہیں, اپنے وطنوں سے نکال رہے ہیں, یا جبرن آپ کو اپنے دین میں شامل کر رہے ہیں, یا جبرن آپ کو اپنے دین پر عمل کرنے سے روک رہے ہیں. تو اس کو کہتے ہیں دفاعی جہاد, دفاعی قتال. اب جو عموماً ایک اعتراض کیا جاتا ہے ہمارے تحریک کے اوپر, احمدیہ تحریک کے اوپر, کہ ہم انگریز کے ہمدرد ہیں, ہم نے انگریز کے ساتھ دیا, جو غیر مسلم ہیں, ایک غیر مسلم طاقت ہے, اور ہم نے 1857 کی جنگ
जिसको जिहाद कहा जाता है उसमें शरीक ना हुए बल्कि हम अंग्रेज के साथ हुए। तो इसके तारीखी हकायक में आपके कुछ सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहली बात यह है कि अंग्रेज वो लोग थे जिन्होंने मुसलमान को निजात दिलवाई। किससे और कौन लोगों किन लोगों से? रंजीत सिंह जो एक तागूत था, जो एक बहुत बड़ा जालिम था, पंजाब के ऊपर वो मुसल्लत हो गया और उसके ज़माने में मुसलमानों पर हराम था कि वो गाय का ज़िबा करे, गाय का कुर्बानी करे, और अगर किसी ने गाय का कुर्बानी किया हमारे ईद के मौके पे या किसी और मौके पे तो उसके लिए सजाए मौत, सजाए गाय काटने के लिए सजाए मौत। इसी तरह अजान पर पाबंदी। तो अंग्रेज़ आए थे, अंग्रेज़ ने इन रंजीत सिंह के मरने के बाद रंजीत सिंह के जो जानशीन थे उनके साथ लड़े, पंजाब को आज़ाद किया, मुसलमानों को आज़ाद किया अकाली ज़ालिमों से। उसके बाद 1857 में बंगाली हिंदुओं ने, किन लोगों ने? बंगाली हिंदुओं ने जो अंग्रेज की फौज में शामिल थे, उन्होंने बगावत की, उन्होंने बगावत की अंग्रेज के खिलाफ। किन लोगों ने? बंगाली हिंदुओं ने अक्सर। हाँ, कुछ मुसलमान उनके साथ मिले, कुछ मुसलमान उनके साथ मिले और उस पर फतवा दिया कि ये जिहाद है। हालांकि मुझे आप बताएं ये कैसा जिहाद है जिसमें अक्सर मुजाहिदीन बंगाली हिंदू है। और ये आपके लिए इत्तला है कि बंगाली हिंदू वो खयानतदार कौम है, वो कौम है जो आप समझ कह सकते हैं कि सबसे शरीर कौम है दुनिया में, जो हर वक्त बगावत करते हैं, हर वक्त खयानत करते हैं। 1857 में भी उन लोगों ने बगावत की और खयानत की अंग्रेज़ के ख़िलाफ़, और सन 1971 में पाकिस्तान के रियासत के ख़िलाफ़ भी ये बंगाली हिंदुओं ने मुक्ति बहिनी की शक्ल में वगैरह बगावत की। अब इसलिए हम 1857 की जंग को जंग आज़ादी का नाम नहीं देते हैं, इसको बगावत समझते हैं, इसको खयानत तसव्वुर करते हैं। अब जो लोग कहते हैं कि भाई हम जो है हमारा हजरत साहब वो जिहाद को मंसूख किया या जिहाद हम मुनकरीन जिहाद है, उनको मालूम होना चाहिए कि हजरत साहब ने 14वीं सदी होने के मुजद्दद का दावा किया और आपने फरमाया कि मुझसे पहला जो मुजद्दद था 13वीं सदी के वो थे हजरत सैयद अहमद बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने जिहाद किया अकाली सिखों के खिलाफ शाह इस्माइल शहीद के साथ मिलकर, और बालाकोट में शहीद हुए। बालाकोट में ये दोनों हजरात शहीद हुए। तो ये भी मुजाहिदीन थे, इन्होंने एक जिहाद का तहरीक चलाया अंग्रेज के खिलाफ नहीं। सैयद अहमद बरेलवी और शाह इस्माइल शहीद ने अंग्रेज के खिलाफ कतन कोई जिहाद नहीं किया, उन्होंने सिर्फ अकाली सिखों के खिलाफ जिहाद, जो जालिम थे। बल्कि लोगों ने उनसे पूछे थे कि आप लोग इधर उत्तर प्रदेश में दिल्ली में हैं, आप पंजाब क्यों जा रहे हैं जिहाद करने के लिए? यहाँ अंग्रेज की हुकूमत है, अंग्रेज काफिर है, अंग्रेज के साथ लड़ो पहले, उसके बाद आप पंजाब के बारे में सोचे, सिखों के साथ लड़ने के बारे में। उन्होंने कहा हम हरगिज अंग्रेज के खिलाफ जिहाद नहीं करेंगे, अंग्रेज अहले किताब है, अंग्रेज अच्छे लोग है, अंग्रेज मुसलमान के साथ हमदर्दी रखते हैं, अंग्रेज इंसाफ करने वाले लोग है, अंग्रेज ने इस मुल्क में आकर जो है अच्छा काम किया, और इसलिए हम हरगिज़ इनके साथ जिहाद नहीं करेंगे, जिहाद इनके साथ हराम है। तो ये बात है, अब मैं बात खत्म कर देता हूँ। जी जज़ाकुमुल्लाह। गैर जवाब दावा पेश किए, हम अल्हम्दुलिल्लाह मिर्जा कादियानी अंग्रेज का खुद काश्ता पौधा है, वो आज की अब्दुल कादिर की इस गुफ्तगू से साबित हो गया। किसी किस्म की तमहीद मानने की मुझे जरूरत नहीं, किसी किस्म की दलील देने की मुझे जरूरत नहीं। जब तक ये प्रोग्राम यूट्यूब पे पड़ा रहेगा, इंटरनेट की दुनिया में ये प्रोग्राम मौजूद रहेगा, कादियानियों के सर पे जूतियां बरसाता रहेगा।
کہ بغیر کسی تمہید باندھے الحمدللہ فریق مخالف کی زبان سے ہمارا یہ دعویٰ ثابت ہو گیا کہ مرزا قادیانی انگریزی نبی تھا، مرزا قادیانی فرنگی کا چاپلوس تھا، مرزا قادیانی نے فرنگی کی اطاعت کی، فرنگی کی اطاعت کو واجب قرار دیا، اور آج بھی قادیانی مرزائی انگریز کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ قادیانی قصر خلافت انگریز کی گود میں بیٹھ کے جھولے لے رہے ہیں۔ بہرحال آپ نے جو گفتگو کی اس پہ تھوڑا سا میں کلام کروں گا، زیادہ کرنے کی میں اسے اوقات نہیں سمجھتا اس کی کہ اس پہ زیادہ ضرورت ہو۔ سب سے پہلے سامعین، عبد القادر نے سورۃ الحج کی آیت نمبر 39 پڑھی، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، یہاں پہ سب سے پہلے اس نے یہ غلطی کی، ظلموا اسے پڑھا، اور اس لفظ کو غلط پڑھنے سے پہلے بھی ان چار پانچ حروف میں بھی یہ غلطی اس نے کی جو کہ میں نوٹ نہیں صحیح طریقے سے کر سکا۔ بہرحال بندہ پوچھے، یار تو آیا میرے ساتھ مناظرہ کرنے، تو آیا اپنے مذہب کی حقانیت ظاہر کرنے، اور دعویٰ تمہارا ہے ملہم ہونے کا کہ تمہارا خدا تمہارے پہ الہام کرتا ہے، تمہارا خدا تمہارے ساتھ کلام کرتا ہے، وہ کیسا خدا ہے جو بس مرزے کی طرح تمہارے ساتھ رجولیت کرنے آ جاتا ہے؟ کوئی اچھی بات نہیں بتاتا، قرآن دیکھ کر آپ کو پڑھنا نہیں آ رہا، ہارڈ کاپی آپ کے ہاتھ میں، ظلم کو آپ ظلم پڑھ رہے ہیں۔ بہرحال آیت انہوں نے پڑھی ہے جو پیش کی اپنے دعوے کی دلیل پر، اور دلیل اس چیز کی سائد کو بنایا کہ جہاد حرام ہے، جہاد جائز نہیں ہے۔ دلیل کیا دی؟ کہ اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر۔ یہ سورۃ حج آیت نمبر 39، سورۃ نمبر 22 آیت نمبر 39، اعلی حضرت بریلوی رحمۃ اللہ علیہ اس کا ترجمہ کرتے ہیں، پروانگی مطلب اجازت عطا ہوئی انہیں جن سے کافر لڑتے ہیں اس بنا پر کہ ان پر ظلم ہوا، اور بے شک اللہ ان کی مدد کرنے پر ضرور قادر ہے۔ بڑی مزیدار بات ہے، توجہ کے ساتھ سننی ہے۔ عبد القادر ملہم نے تو دو سے چار منٹ بات کی، اس آیت کو اس بات کی، اس دعوے کی دلیل بنایا کہ انگریز کے خلاف جہاد حرام ہے، ٹھیک ہے، جبکہ یہ آیت کا شان نزول کیا ہے اور اس آیت کی تفسیر مفسرین کیا کرتے ہیں، اب وہ انشاءاللہ فقیر بندارہ چیز پیش کرے گا، اور عبد القادر کو چیلنج ہے کہ اس کو غلط ثابت کر کے دکھائے، اس آیت کے شان نزول کو غلط ثابت کر کے دکھائے۔ یہ جی آیت یہی لکھی ہوئی ہے، اوزینا للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر، اعلی حضرت کا ترجمہ کنز الایمان شریف میں، کہ پروانگی مطلب اجازت عطا ہوئی انہیں جن سے کافر لڑتے ہیں اس بنا پر کہ ان پر ظلم ہوا، اور بے شک ان اللہ ان کی مدد کرنے پر ضرور قادر ہے۔ تفسیر صراط الجنان میں سے اس کی تفسیر پیش کر رہا ہوں، لیکن مجھے پتہ ہے کہ جب عبد القادر کو موقع بولنے کا ملے گا تو یہ کہے گا کہ تفسیر صراط الجنان ہمارے مسلمات میں سے نہیں ہے، ہم مانتے نہیں۔ تو میں چیلنج کرتا ہوں، تم اپنے مسلمات یعنی کہ تم جو پہلوؤں کی تفسیر جن جن کو مانتے ہو اس میں سے اس آیت کا شان نزول جو یہاں بیان ہو رہا ہے اس کے مخالف لے آؤ، تو میں تمہیں اگلا جواب پھر دوں گا۔ اچھا، اوزینا اجازت دی گئی، تفسیر ذرا توجہ چاہیے آپ کی، ساتھ اوزینا اجازت دی گئی، شان نزول کفار مکہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم کو ہاتھ اور زبان سے شدید اذائیں دیتے اور تکلیفیں پہنچاتے رہتے تھے، اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم حضور پرنور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اس حال میں پہنچتے تھے کہ کسی کا سر پٹک پھٹا ہے، کسی کا ہاتھ ٹوٹا ہے، اور کسی کا پاؤں بندھا ہوا ہے۔ روزانہ اس قسم کی شکایتیں بارگاہ اقدس میں پہنچتی تھیں، اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں کفار کے ظلم و ستم کی فریادیں کیا کرتے تھے، اور آپ یہ فرما دیا کرتے تھے کہ صبر کرو، مجھے ابھی جہاد کا حکم نہیں دیا گیا۔ سامعین کرامی، آپ کی توجہ مطلوب ہے، کفار مکہ حضرات صحابہ پر ظلم کرتے تھے، کبھی کسی صحابی کا سر پھٹا ہوتا تھا، کسی کا ہاتھ ٹوٹا ہوتا تھا، اور کسی کا پاؤں بندھا ہوتا تھا۔ حضرات صحابہ اس صورت میں
आका अलैहिस्सलाम के पास पहुंचते थे और कुफ्फारे मक्का की शिकायतें लगाते थे, उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत सहाबा की ये तालीम फरमाते कि सब्र करो, मुझे अभी हुक्म जिहाद का हुक्म नहीं दिया गया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत फरमाई तब ये आयत नाजिल हुई। कौन सी आयत? जिसकी शरह मैं पढ़ रहा हूँ, जिसकी तफसीर मैं पढ़ रहा हूँ, ये वही आयत है जो अब्दुल कादिर मुल्हिम ने पेश की। तब ये आयत नाजिल हुई और ये वो पहली आयत है जिसमें कुफार के साथ जंग करने की इजाजत दी गई। इस आयत का खुलासा यह है कि मुशरिकीन की तरफ से जिन मुसलमानों से लड़ाई की जाती है उन मुशरिकीन के साथ जिहाद करने की इजाज़त दी गई है, क्योंकि उन पर जुल्म किया गया है और बेशक अल्लाह ताला इन मुसलमानों की मदद करने पर ज़रूर कादिर है। आयत शुरू में उज़ीना लिल्लज़ीना इजाज़त दी जा रही है, अल्लाह तो जिहाद करने की किताल करने की इजाज़त दे रहा है कि जब तुम मुशरिकीन के मुकाबले में आओ, जब मुशरिकीन तुम्हारे मुकाबले में आए तो फिर मिर्जा कादियानी की तरह हाथ बांध कर ही बैठ जाना, हाथों में चूड़ियां नहीं डाल लेनी, अहकाके हक और अब तक करना उज़ीना लिल्लज़ीना युकातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू, जब तुम्हारे पे ज़ुल्म करे युकातलूना तुम किताल करो, उज़ीना लिल्लज़ीना लोगो तुम्हें इजाजत है। और तारीख से कौन वाकिफ नहीं, अंग्रेजी हुकूमत की तारीख से कौन वाकिफ नहीं कि मज़ालिम के पहाड़ जो अंग्रेज ने हिंदुस्तान में डाले, मुसलमानों को, मुसलमान अकाबरीन को, मुसलमान उलामा को शहीद भी किया गया, जेलों में भी रखा गया, सजाएं भी दी गई, लेकिन का बेटा यह वाहिद ऐसा शख्स था जिसने जिहाद को हराम करार दिया, जिसने अंग्रेज तक पहुंचा के आएंगे। मिर्जा कादियानी ने अंग्रेज की फरंगी की इताअत को वाजिब करार दिया, फर्ज करार दिया, जबकि अंग्रेज ने मुसलमानों पर मजालिम डाले। यार कुछ साथी कमेंट कर रहे हैं कि आवाज ठीक नहीं आ रही। अब्दुल कादिर आप पहले माइक अनम्यूट करके बताओ आवाज आ रही है? जी अब आ रही है। पहले भी आ रही थी कि मसला था कोई? बीच में कभी कभी ना आपका नेट ड्रॉप होता है, लेकिन मैंने समझ गया कि आप क्या कहना चाहते हैं। बस अब आप दुआ मिर्जा उस दौर में अंग्रेज की चापलूसी की जब अंग्रेज मुसलमानों पर मजालिम डाल रहे थे। अंग्रेज तो ड्रामा करके हिंदुस्तान में आए थे तजारत का, आप कह रहे हो दिफाई जिहाद की इजाजत है, तो अंग्रेज आया ड्रामा करके यहां आके उसने कब्जा कर लिया हुकूमत पर, अब कौन सी टैक ग्रामी मिर्जा कादियानी जो हमारा आज की स्ट्रीम से मुतल्लिक जवाब दावा है वो ये है कि मिर्जा कादियानी एक अंग्रेजी नबी था। मिर्जा कादियानी अंग्रेज का खुद काश्ता पौधा था। मलका विक्टोरिया ब्रिटिश गवर्नमेंट के ने मिर्जा कादियानी को दीन इस्लाम में रखना पैदा करने के लिए पेश किया और मिर्जा कादियानी ने अंग्रेज की खूब चापलूसी की, जिसकी वजह से मिर्जा कादियानी ने जिहाद को हराम करार दिया। अपने इस दावे पर दलील कायम करूँगा। सामने ग्रामी थोड़ी सी इंटरेस्टिंग बात है कि मार्कोनी ने रेडियो बनाया, न्यूटन ने लॉ ऑफ मोशंस बनाए, एडिसन ने बल्ब बनाया, ग्राहम बेल ने टेलीफोन बनाया, राइट ब्रदर्स ने हवाई जहाज बनाया, अर्शमीदस ने अर्शमीदस लॉ बनाया, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने कोहोटा एटमी प्लांट बनाया
और अंग्रेज ने कादियानी बनाए, अंग्रेज ने कादियानी मिर्जा कादियानी को बनाया, कोलंबस ने अमेरिका दरियाफ्त किया और फरंगी ने मिर्जा कादियानी दरियाफ्त किया। मिर्जा कादियानी अंग्रेजी हुकूमत का एक सेलमैन था, एक बिजनेस प्रमोटर था, एक तशहीरी एजेंट था। मिर्जा कादियानी अंग्रेजी मसनूआत की तशहीर का कॉन्ट्रैक्टर था। मिर्जा कादियानी अंग्रेजी मसनूआत को अपने छाबड़े में लेकर गांव गांव कस्बा कस्बा शहर शहर घूमता था। मिर्जा कादियानी अंग्रेजी मसनूआत बेचता था। मिर्जा कादियानी के छाबड़े में कुफर, इल्हाद, मुनाफकत, जिंदगीयत, इर्तदाद, नबुवत का झूठा दावा, मुजद्दीदियत का झूठा दावा, वलायत बहदियत, बनास्पति मसीहियत, अतात अंग्रेज, गुलामी मलका, कसाइद अंग्रेज गवर्नमेंट, तरदीद जिहाद, गद्दारी इस्लाम, इजराए नबुवत, तोहीन रिसालत, तोहीन अलूहियत, तोहीन कुरान, तोहीन हदीस, तोहीन इस्लाम, तोहीन सहाबा, तोहीन औलिया और तोहीन मुसलमान जैसी अशिया शामिल थी। मिर्जा कादियानी ने अपने इस जहरीले और जहन्नवी छाबड़े को सर पर उठाए आवाजें लगाई और अपनी अशिया बेची। मिर्जा कादियानी ने इनकी तशहीर की और जो इसकी इन अशिया से इनकी इसके सौदे को नहीं खरीदता उसको गालियां बकता, और जो इसके सौदे को खरीद लेता वो ईमान से चीखते हैं, बड़े चिल्लाते हैं, मुसलमानों को इस बात पे बद भी कहते हैं, हालांकि सबूत मौजूद है, वाज़े शहादतें हाजिर है, किताबें गवाही देने के लिए मौजूद है, अल्फाज जिंदा है, सफहात ऑन द रिकॉर्ड है, फिर बुला बुरा वाला कहना कैसा, चिड़ना कैसा। सनद का तो साने पर फखर होना चाहिए। तो सामेरी ग्रामी आइए चंद हवाला जात आपको पेश करता हूं जिससे हम ये साबित करेंगे कि मिर्जा कादियानी अंग्रेज का खुद काश्ता पौधा था, मिर्जा कादियानी अंग्रेज का एजेंट था। आइए मिर्जा कादियानी की तहरीर से चंद हवाला जात आपको मैं पेश करने लगूं। एक मेरी उम्र का अक्सर हिस्सा इस सल्तनत अंग्रेजी की ताईद और हमायत में गुजरा है और मैंने ममानियत जिहाद और अंग्रेजी ताद के बारे में इस कदर किताबें लिखी हैं और इश्तिहार शाया किए हैं कि अगर वो रिसाइल और किताबें इकट्ठी की जाए तो 50 अलमारियां उनसे भर सकती हैं। मैं ऐसी किताबों को तमाम ममालिक अरब और मिस्र और शाम और काबल और रोम तक पहुंचा दिया है। मेरी हमेशा कादियानी का अंग्रेज की चापलूसी करते हुए मिर्जा कादियानी रूहानी खजाइन जिल्द 6 सफर नंबर 380 में लिखता है कि खुदा ने हम पर मोहसिन गवर्नमेंट का शुक्रिया ऐसे ही फर्ज किया जैसा कि उसका शुक्र करना। मिर्जा कादियानी अंग्रेज गवर्नमेंट को अपनी मोहसिन गवर्नमेंट कह रहा है। उसकी वजह, अंग्रेज ने मिर्जे पे यह एहसान किया कि पुत्र आ हमारी झोली में बैठ, नबुवत का झूठा दावा कर, अपनी दुकान चला और पैसा कमा। जबकि उसी दौर में सेम टाइम पीरियड में मुसलमानों पे खुदा ने हम पर मोहसिन गवर्नमेंट का शुक्रिया ऐसे ही फर्ज किया है जैसा कि उसका शुक्र करना। सो अगर हम इस मोहसिन गवर्नमेंट का शुक्र अदा ना करें या कोई का
नोट कर ले, रूहानी खजाइन जिल्द 6 सफा नंबर 380 है। मिर्जा कादियानी कहता है, सो मेरा मजहब यानी मिर्जा कादियानी का मजहब जिसको मैं बार बार जाहिर करता हूँ यही है कि इस्लाम के दो हिस्से हैं, एक ये कि खुदा ताला की इताअत करे, दूसरा इस सल्तनत की जिसने अमन कायम किया हो, जिसने जालिमों के हाथ में से अपने साया में हमें पना दी हो, सो वो इस्लाम में इल्लल्लाह, दूसरा मोहम्मद रसूलुल्लाह, पहले में अल्लाह ताला की वहदानियत की गवाही और इकरार करना है, दूसरे में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी तस्लीम करना है। जबकि मिर्जा कादियानी का जो मजहब है उसके दो हिस्से हैं, एक खुदा ताला की इताअत कर और दूसरा ये कि मलका विक्टोरिया मलका बरतानिया की इताअत कर। ये मैं नहीं कह रहा, मिर्जा कादियानी कह रहे हैं। आगे चलते हैं, अगला हवाला रूहानी खजाइन जल्द 15 सफा नंबर 156 है। मिर्जा कादियानी लिखता है, खुदा ताला ने अपने खास फजल से मेरी और मेरी जमात की पनाह इस सल्तनत को बना दिया है। यह है मिर्जा कादियानी की अंग्रेज की चापलूसी जो मिर्जा कादियानी ने की। मिर्जा कादियानी लिखता है, खुदा ताला ने अपने खास फजल से मेरी और मेरी जमात की पनाह इस सल्तनत को बना दिया है। ये अमन जो इस सल्तनत के जेरे साया हमें हासिल है, ना ये अमन मक्का मौजमा में मिल सकता है ना मदीना में। लानतुल्लाही अलल काज़िबीन। ये मिर्जा कादियानी की इर्तदादी सरगर्मियां जो के अंग्रेज के अंडर हुई उस पर मिर्जा कादियानी अंग्रेज को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। अगला हवाला रूहानी खजाइन जिल्द 13 सफा नंबर 493 का है। मिर्जा कादियानी लिखता है कि मेरी नसीहत अपनी जमात को यही है कि वो अंग्रेजों के बादशाहत को अपने उलिल अम्र में दाखिल करें और दिल की सच्चाई से इनके मुत्तबी रहे। इस इबारत पर मैं अब्दुल कादिर को मुबारक पेश करता हूँ कि आपने पक्के मिर्जाइयों ने कहा कदा कर दिया और अपने नबी बनास्पति डालडा नबी मिर्जा कादियानी की इताअत करते हुए अंग्रेज फरंगी की इताअत को आप उसके सच्चे मुत्तबी भी रहे और उसके दिफा के लिए आए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी जीत है, ये हमारी फतह है कि आपका इस मौजू पे आके गुफ्तगू करना, आपका इस मौजू पे आके जुबान खोलना तेज की गोद में बैठे हुए। रूहानी खजाइन जिल्द 13 सफर नंबर 350 मिर्जा कादियानी लिखता है, सिर्फ ये इल्तमास है कि सरकार दौलत मदार ऐसे खानदान की निस्बत जिसको 50 वर्ष के मुतवातर तजर्बा से एक वफादार जान निसार खानदान साबित कर चुकी है और जिसकी निस्बत गवर्नमेंट आलिया के मुअज्जज़ हुक्काम ने हमेशा मुस्तहकम राय से अपनी चिट्ठियात में ये गवाही दी है कि वो कदीम से सरकार अंग्रेजी के पक्के खैरख्वाह और खिदमत गुजार हैं, इसका खुद काश्ता पौधा जो हम कहते थे ना मिर्जा कादियानी अंग्रेज का खुद काश्ता पौधा, ये देख रहे हैं वो खुद लिख रहा है कि उसका खुद काश्ता पौधा की निस्बत नहायत हजम और एहतियात और तहकीक और तवज्जो से काम ले और अपने मातहत हुक्काम को इशारा फरमाए कि वो भी इस खानदान की साबित शुदा वफादार हमारे खानदान ने सरकार अंग्रेज की राह में अपने खून बहाने और जान देने से फर्क नहीं किया और ना अब फर्क है। मिर्जा कादियानी कह रहा है कि मेरा खानदान तो अंग्रेज का वफादार खानदान है, हम तो अंग्रेज की टीसी करते रहे हैं। तो जो गवर्नमेंट के ब्रिटिश गवर्नमेंट के वज़रा हैं उनके आला हुक्काम हैं वो भी मेरी जमात पर खास अनायत करें, मेहरबानी की नज़र करें क्योंकि हमने आपकी टीसी करनी है। ये है मिर्जा कादियानी की मक्कारी और फरंगी के साथ यारी जिसको पेश करते कादियानियों को शर्म नहीं आती। अगला हवाला रूहानी खजाइन जिल्द 8 सफर नंबर 6 मिर्जा कादियानी लिखता है, हम इस सल्तनत के साया के नीचे बड़े आराम और अमन से जिंदगी बसर कर रहे हैं। ये सिर्फ मिर्जा कादियानी आराम ने मुसलमानों पर कब्जा कर रखा हुआ था, लेकिन मिर्जा कादियानी लिखता है हम इस सल्तनत के साए के नीचे बड़े आराम और अमन से जिंदगी बसर कर रहे हैं और शुक्रगुजार हैं और ये खुदा का फजल और एहसान है
जो उसने हमें किसी ऐसे जालिम बादशाह के हवाले नहीं किया जो हमें पैरों के नीचे कुचल डालता और कुछ रहम ना करता, बल्कि उसने हमें एक ऐसी मलका अता की है जो हम पर रहम करती है और एहसान की बारिश करती है और मेहरबानी का मी से हमारी परवरिश फरमाती है और हमें जिल्लत और कमजोरी की पस्ती से ऊपर की तरफ उठाती है। अब उस मलका का जो रहम मिर्जा कादियानी पे वो क्या था कि इसने उसकी गोद में बैठ के नबूवत का दावा किया, इस्लाम में रखना डालने की कोशिश की, मुसलमानों के जज्बात में शुरू किए। अगला हवाला रूहानी खजाइन जिल्द 8 है। मिर्जा कादियानी लिखता है कि मैं ये दावा कर सकता हूँ कि मैं इन खिदमात में यकता हूँ और मैं ये कह सकता हूँ कि मैं इन तादाद में यगाना हूँ और मैं ये कह सकता हूँ कि मैं इस गवर्नमेंट के लिए बतौर एक तावीज़ के हूँ और बतौर एक पनाह के हूँ। ये है मिर्जा कादियानी की चापलूसी जो मिर्जा कादियानी अंग्रेज़ की करता रहा। वो कहता है मैं वाहिद ही हूँ जो इन खिदमात में यकता हूँ, मतलब मैं अकेला ही हूँ। जो मिर्जा कादियानी कह रहा है मैं अकेला हूँ जो गवर्नमेंट की ब्रिटिश गवर्नमेंट की टीसी करता रहा हूँ और मैं अकेला ही हूँ जिसने जिहाद के खिलाफ होने का, जिहाद के हराम होने का फतवा दिया था। और वो कहता है मैं कह सकता हूँ कि मैं इस गवर्नमेंट के लिए बतौर एक तवीज़ हूँ और बतौर एक पनाह हूँ। ये छुपाते जिल 3 सफा नंबर 166 मिर्जा कादियानी लिखता है और हम पर और हमारी जुर्रियत पर यह फर्ज हो गया है कि इस मुबारक गवर्नमेंट बरतानिया के हम शुक्र गुजार रहे। हम पर और हमारी जुर्रियत पर यह फर्ज हो गया है कि हम इस मुबारक गवर्नमेंट के बरतानिया गवर्नमेंट के शुक्र गुजार रहे। आगे एक हवाला है और ये हवाला एक मिनट, ये किताब का असल स्कैन है, मैं एक मिनट चेक करके बताता हूँ। ये गालिबन मजमुआ इश्तिहारात है और जिल्द 2 है। मजमुआ इश्तिहारात जिल्द 2 सफ़ा नंबर 709 मिर्जा कादियानी लिखता है ज़रा किसी और सल्तनत के ज़ेर साया रह कर देख लो तुमसे क्या सलूक किया जाता है। सो अंग्रेज़ी बकवास कर रहा है कि अंग्रेजी सल्तनत तुम्हारे लिए एक रहमत है, तुम्हारे लिए एक बरकत है और खुदा की तरफ से तुम्हारी सिपर है, बस तुम दिलो जहां से इस सिपर की कदर करो और तुम्हारे मुख नबी मिर्जा कादियानी पर मैं मजबूर हूं यह सुबान इस्तेमाल करने के लिए कि वो बगैरत इंसान अपनी इर्तदादी सरगर्मियों को छुपाने के लिए मुसलमानों को अंग्रेजों से बदतर कह रहा है और अंग्रेजों को मुसलमानों से बेहतर कह रहा है, जबकि ये वो दौर है कि जब अंग्रेज मजालिम के पहाड़ डाल मिर्जा कादियानी फिरंगी की गोद में बैठ के मजे कर रहा था। मिर्जा कादियानी ने फिरंगी की गोद में बैठकर जिहाद को हराम करार दिया। ये औकात है यार तुम लोगों की, ये है तुम्हारी औकात कि एक तरफ मुसलमानों पर मजालिम के पहाड़ टूट रहे हैं, दूसरी तरफ उसी हुकूमत को साया रब्बे जुलजलाल मिर्जा कादियानी कह रहा है। और दर्जनों वल्ला दर्जनों और हवाला जाता है मिर्जा कादियानी की इस बेगैरती को जो साबित कर रहे हैं। जी अब्दुल कादिर, मिर्जा कादियानी की इस बेगैरती पर क्या कहेंगे आप? है कोई माइक अनम्यूट करके बोलो, माइक अनम्यूट करके। जी आपकी बात खत्म हो गई? जी बिल्कुल खत्म हो गई। जी जज़ाकुमुल्लाह। अच्छा ठीक है, असल में आधे बात आपके वो वॉइस या नेट का मसला था, इसलिए मैं सिर्फ उन बातों का जवाब दे सकता हूँ जो मुझे सुनाई गई, और उनमें से भी आधे बात आपके बस वो गालियाँ थी, तो अल्लाह पाक आपको हिदायत दे। आप तो गालियाँ देते हैं तो ये आप लोगों का पुरानी आदत है, अल्हम्दुलिल्लाह हम पॉइंट टू द पॉइंट बात करने चाहते हैं, गालियाँ देना हमारे लिए कोई फ़ायदा नहीं है। पहली बात यह है जनाब के
आपने कहा कि आपने मेरे बात को माना है कि कुरान में ये आयत है कि उन लोगों के साथ लड़ो जो तुम्हारे साथ जुल्म करते हैं। तो जनाब, आपने सबसे पहले ये साबित करना था कि अंग्रेज ने कोई जुल्म किया। अंग्रेज जब आए हिंदुस्तान में, उन्होंने कौन सा जुल्म किया? इसके बरअक्स मैंने वो हकीकत आपके सामने रखा कि जुल्म क्या, उन्होंने तो मुसलमानों का हम के साथ हमदर्दियां की, मुसलमानों को बचाए सिखों से, अकालियों से, हिंदुओं से, जालिमों से। और आप कहते कि वो मुसलमान के साथ जुल्म कर रहे थे। अगर वो जुल्म कर रहे थे तो वो तो हिंदुओं और सिखों के साथ जुल्म कर रहे थे, तो हमारे साथ कौन सा जुल्म कर रहे थे? एक ये बात थे, आप इसको नोट करें और मुझे कोई स्पेसिफिक दलील पेश करें कि अंग्रेज ने ये जुल्म किया मुसलमानों के साथ, अंग्रेज ने वो जुल्म किया मुसलमानों के साथ, कौन सा जुल्म किया? आपने कहा उन्होंने कुछ उलमा को पकड़ के उनको गिरफ्तार किया। वो कौन से उलमा थे और किस वजह से गिरफ्तार किया, किस वजह से जेल में बंद किया, किस वजह से फांसी दी उनको? वो तो बागी लोग थे। अगर आप कोई नाम पेश करें तो पेश करें, मुझे तो उम्मीद है और मुझे तो यकीन है कि जिन नाम आप पेश करेंगे वो कोई जालिम होंगे, कोई मुजरिम होंगे, जिन्होंने कत्ल किया, जिन्होंने डाका डाला वगैरह। तो ये तो हर हुकूमत करती है जालिमों और मुजरिमों के साथ। तो एक ये चीज़ है। और देखो, आप को ये मालूम भी होना चाहिए कि जिस मुल्क में आप इस वक्त बैठे हो, पाकिस्तान, ये पाकिस्तान का असल बानी कायद आजम नहीं है, इसका असल बानी अंग्रेज है। तो अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो मखलूक का शुक्र अदा नहीं कर सकता तो वो अल्लाह का शुक्र कैसे अदा करेगा? जब अंग्रेज ने आपको अपने ये मुल्क भी आपको दिया, पाकिस्तान, इतना बड़ा उन्होंने आप पर जो है एहसान किया, और आप जो है उसके खिलाफ बकवास कर रहे हैं और गालियां दे रहे हैं, कितनी बुरी बात है। तो आप उसके मशकूर होना चाहिए, जैसे कि हुजूर अकरम ससम का फरमाने जीशान है। तीसरी बात यह है जनाब कि बिल्कुल मैंने अपने दावा में यह लिखा है कि अंग्रेज साया जुलजलाल है, असल साया जुलजलाल अंग्रेज है। इसके हक में मैं जो है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस मुबारक, अज सुल्तानो जिल्लुल्लाही फिल अर्ध, अज सुल्तानो जिल्लुल्लाही फिल अर्ध, सुल्तान जो है वो अल्लाह का साया है जमीन पर। सल्तनत जो सल्तनत अंग्रेज की जो सल्तनत थी, यहां से साबित होता है कि ये खुदा का साया है। तो आप निकले हैं खुदा के साये के साथ लड़ने के लिए, मुझे समझ से बाहर है कि ये कौन से बात आप कर रहे हैं, ये तो इस्लाम के खिलाफ आप बात कर रहे हैं। और हाँ बिल्कुल, मैंने अभी पहले अपनी गुफ्तगू में रूहानी खजाइन से जिल्द 8 सफ़ा नंबर 62 से वो हवाला आपके सामने पेश किया कि जिहाद के शराइत है, जिहाद के कंडीशंस है, उनमें से 2-3 कंडीशन भी आपको सामने बयान किया कि उन लोगों के साथ लड़ो जो तुम्हारे साथ लड़ रहे हैं, उन लोगों के साथ लड़ो जो तुम्हारे साथ जुल्म कर रहे हैं, उन लोगों के साथ लड़ो जो तुम्हें अपने दीन में जबरन दाखिल कर रहे हैं। क्या अंग्रेज ने ये इनमें से कौन से काम किया? अंग्रेज ने मुसलमान को आजादी दिलवाए उस जमाने में जब मुसलमानों के लिए हराम था कि वो गाय का जिबा करे, गाय को कुर्बानी करे, या वो अजान दे मस्जिद से। उस जमाने से हमें बचाया अंग्रेज ने, सिखों के जमाने से, रंजीत सिंह लाइन के जमाने से। तो ये बात है। अब जो है जिहाद, अच्छा आपने असल में उसूली तौर पर बात यह है कि अगर आप ये माने कि जिहाद जो है वो दिफाई है, एक दिफाई जंग का ही नाम है, इसमें अग्रेशन वाली बात नहीं है कि आप बिला वजह लोगों के साथ लड़े सिर्फ इसलिए कि वो काफिर है, अगर आप इस उसूल को मानते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं मानते हैं तो मैं एक इमाम इमाम सुफियान अस्सौरी रहमतुल्लाह अलैह उनका कौल आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ, जो शरा सियर अल कबीर में लिखा है। वो फरमाते हैं, अल किताल मा अल मुशरिकीना लैस बिफर्ज़, मुशरिकों के साथ किताल करना फर्ज नहीं है, इल्ला अन तकून अल बिदायतो मिनहुम, इल्ला ये कि वो तुम्हारे साथ शुरू कर देते हैं किताल। आगे फरमाते हैं कि फहीना इज़न यजिबु कितालुहुम दफ़अन, फिर उनके साथ किताल करना वाजिब है दिफाई के लिए, दिफा के लिए, ले ज़ाहिरी कौली ही फ़ैन कातलूकुम फ़क्तुलूहुम, सूरत अल बकरा की आयत नंबर
91 पे जो उन्होंने नकल किया कि उनके साथ लड़ो जो तुम्हारे साथ लड़ रहे हैं। वकौलहु वकातुलुल मुशरिकीन काफतन कमा युकातिलूनकुम काफतन, ये सूरत तौबा की आयत नंबर 36 है। तो हज़रत इमाम सुफियान थौरी रहमतुल्लाह अलैह भी कुरान की 2-3-4 आयात पेश किए इस मजमून में कि किताल सिर्फ दिफा के लिए है। दिफा का क्या माना है कि अगर तुम्हारे साथ कोई लड़ रहा है तो तुम्हें हक है अपने दिफा करें, बिल्कुल। हमने कब इनकार किया कि अपने दिफा करना जो है वो नाजायज़ है। इसी तरह आपने जो है कहा कि ये हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद सबसे पहला आदमी था या अकेला वही आदमी था जिन्होंने हराम करार दिया अंग्रेज़ के साथ लड़ने का। तो आपने मुझे कोई नाम देना था, आपके उलमा में से किसने किस आलम में फतवा दिया कि जाओ अंग्रेज़ के साथ लड़ो जिहाद करो। हिंदुस्तान पाकिस्तान में यानी बराई सगीर के अंदर 4 बड़े मसालिक है, 4 बड़े, कौन से मसालिक? बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस और शिया, शिया अहले हदीस बरेलवी देवबंदी। इनमें से किस मसलक ने जिहाद को वाजिब करार दिया या जायज करार दिया अंग्रेज के खिलाफ? मुझे एक फतवा दे इन चारों मसालिक में से। बल्कि मैं आपको बता देता हूं कि शिया ने कोई जिहाद नहीं किया अंग्रेज के खिलाफ, बल्कि वो कहते थे कि हम कैसे जिहाद कर सकते हैं। शिया के हाथ तो जिहाद वैसे ही नहीं हो सकता जब तक इमाम मासूम गायबत से जाहिर ना हो, उनके लिए भी जिहाद हराम है, उनका मजहब का असूल है। एक चीज तो ये शिया की बात हो गई। अहले हदीस के उलमा, उनका सबसे बड़ा आलिम उस वक्त सैयद नज़ीर हुसैन देलवी ने जिहाद को हराम करा दिया था, बल्कि यहाँ तक कहा कि 1857 की जो जंग थी ये बगावत थी और जो लोग जिहाद कर रहे थे यानी जंग कर रहे थे अंग्रेज़ के खिलाफ ये बागी लोग थे, ये गुनाहगार लोग थे, उनको चाहिए कि तौबा करें। ये अहले हदीस का फतवा। अब आते हैं हम बरेलवी की तरफ। आपका जो आला हजरत है अहमद रजा खान बरेलवी, उन्होंने फतवा दिया कि हिंदुस्तान दारुल इस्लाम है, दारुल सलाम है, ना कि दारुल हर्ब। अगर आप कहते हैं कि अंग्रेज के खिलाफ जिहाद करना चाहिए था तो इसका मतलब है हिंदुस्तान दारुल हर्ब था, यानी ऐसा दार, ऐसा जगह जहां पे जंग हो रही है। लेकिन उन्होंने कहा नहीं, यहां कोई हर्ब नहीं है, यहां कोई जिहाद नहीं है, ये दारुल इस्लाम है, ये दारुल सलाम है, ये सलामती का अमन का जगह है। अगर अंग्रेज इतने बड़े जालिम थे, मुसलमानों के साथ जुल्म कर रहे थे, तो आपका सबसे बड़ा जिसको आप मुजद्दद भी मानते हैं अहमद रजा खान साहब बरेलवी, उन्होंने जिहाद का फतवा क्यों नहीं दिया, बल्कि उन्होंने ये फतवा क्यों दिया कि इनके साथ जिहाद ना करो? और क्या खुद उसने खुद कभी जिहाद की है, या आप किसी उलमा में से जो बरेलवी उलमा है उन्होंने, या हनफी उलमा में से, या देवबंदी, या सुन्नी, या शिया, किसी ने नहीं जिहाद किया? जिन लोगों ने जिहाद किया, अब मैं आपको बता रहता हूं कि वो कौन लोग थे, वो हिंदू थे। अब आप लोग हिंदू को मुजाहिदीन बना रहे हैं, जो बुत प्रस्त है, जो मुशरिक है। अंग्रेज तो कम से कम अहले किताब तो है ना, अंग्रेज तो ईसाई है, अहले किताब है, अहले किताब का हम ज़िबा खा सकते हैं, अहले किताब के साथ के लड़कियों के साथ हम निकाह कर सकते हैं, अहले किताब के खाना हम खा सकते हैं, अहले किताब के पास एक आसमानी किताब है, वो हमसे करीब है। कुरान में भी लिखा है कि मोहब्बत के कुर्बत में सबसे तुमसे जो करीब है वो इस नसारा है, और जो तुम्हारे सबसे बड़े दुश्मन है वो मुशरिकीन है यानी हिंदू है। अब आप लोग हिंदुओं के साथ मिलकर जो है वो अंग्रेज के साथ खिलाफ जो है वो तहरीक चलाने चाहते हैं। उस वक्त गांधी जी ना जो था, जिसने ये स्वराज का तहरीक चलाया था, वो हिंदू था और वो मुतासिब किस्म का हिंदू था। और मुसलमान जो गद्दार किस्म के मुसलमान थे, उन्होंने गांधी जी के साथ मिलकर, कांग्रेस के साथ मिलकर, या दूसरे तहरीकों के साथ मिलकर अंग्रेज के खिलाफ जो है वो तहरीक चला रहे थे। तो आप उन लोगों के साथ हैं, या आप मुसलमान के उलमा के, मुस्तनद उलमा के साथ होना चाहिए जिन्होंने कहा अंग्रेज के खिलाफ हम हरगिज़ कोई कदम नहीं उठाएंगे, ये तो अच्छे लोग हैं, ये तो हमारे ऊपर एहसान मंद है। इसी तरह अगर मेरा दावा को देखा जाए, मैंने सिर्फ अंग्रेज के खिलाफ जिहाद को हराम नहीं कहा है, बल्कि अमेरिका के खिलाफ भी जिहाद हराम है, इसराइल के खिलाफ भी जिहाद हराम है। क्यों? क्योंकि वो जुल्म नहीं करते मुसलमानों के साथ, वो मुसलमानों के साथ बेवजह नहीं लड़ते हैं।
चापलूसी पूरी हो गई है अंग्रेज की, तो मैं बात करूं? एक मिनट, मैं बात को क्लोज कर रहा हूं, तो आप अपना माइक को म्यूट करें, मैं बात को मैं खत्म करता हूं। जल्दी जल्दी करें, जल्दी जल्दी करो, बड़ी आपने बकवास कर ली, जल्दी करो। देखिए अहमद रजा भाई, आप या जो है अच्छे तरीके के साथ बात करें। एक बात भी आपने हवाला नहीं की, एक बात का भी हवाला नहीं दिया। आपने इल्जाम लगाया उलमाए बरेलवी पे, आपने इल्जाम लगाया उलमाए देवबंद पे, आपने इल्जाम लगाया उलमाए अहले हदीस पे। मेरे बात सुने, पढ़ने नहीं आई, और एक बात का भी तुमने हवाला नहीं। अहमद भाई, अगर आपने बात नहीं करनी तो फिर चलो मैं चलता हूँ, उसके बाद फिर हम बात नहीं करेंगे। मुझे बात करने दे। बोलो, जल्दी बोलो। अपना माइक म्यूट करें, मैं बोल लेता हूँ। हाँ बोलो, जल्दी करो। असल बात यह है कि अमेरिका वो कौम है जिन्होंने मुसलमान को बारहा दफा बचाए हैं। अफगानिस्तान में जब सोवियत यूनियन दाखिल हुए और जुल्म कर रहे थे, मस्जिद को पामाल कर रहे थे, मस्जिद की इज्जत को कुरान मजीद के साथ बेहरमती कर रहे थे, तो अंग्रेज ने फंड दिया था ना मुजाहिदीन को कि तुम सोवियत यूनियन के साथ लड़ो, अपने आजादी के साथ के लिए लड़ो, अपने दीन के लिए लड़ो। ये अमेरिका का एक एहसान है, 1980s की बात कर रहा हूँ। उसके बाद जब एक और तागूत सद्दाम हुसैन नामी ने जब कुवैत पर कब्जा किया, तो किसने कुवैत को बचाया, किसने मुसलमानों को बचाया उस तागूत से? अमेरिका ने बचाया। इसके अलावा जब रशिया और सर्बियंस बॉस्नियंस के साथ जुल्म कर रहे थे, वो बॉस्नियंस को कत्ल आम कर रहे थे, जेनोसाइड हो रहा था, किसने उनको बचाया? अमेरिका ने बचाया। इसके अलावा 2003 में किस कौम ने इराक को सेव किया, रेस्क्यू किया सदाम तागूत से? वो अमेरिका था जिसने इराक को बचाया, आजाद किया। और 2011 में किस अमेरिका ही था जिन्होंने लीबिया को आजाद किया उस और एक और तागूत से, कदाफी से। तो आप लोग अमेरिका और अंग्रेज के मशकूर होना चाहिए कि वो मुसलमान के इतने बड़े हमदर्द थे। बाकी आप बात करें, मेरे बात हो गई जी, बकवास हो गई आपकी। चले मैं बोलता हूँ, पहली बात आपने जो भी बात की है एक बात कर ले, चले भाग गया, ये इसकी औकात है। ये ले, मैं स्क्रीन शेयर करके दिखा दूं ताकि कोई ये ना समझे कि मैंने इसे हटाया है। ये ले जी, ये स्क्रीन शेयर है आपके सामने, ये नजर आ रही है स्टूडियो में, ये एक मैं और ये मेरी स्क्रीन शेयर जो की हुई है, ये उसका एक बॉक्स है। भाग गया, दफा हो गया। आज उन्होंने साबित कर दिया पूरी अंग्रेज की वफादारी करके, मिर्जा कादियानी किस तरह पक्का कादियानी मिर्जा ही साबित हो गया। चाहिए मैं लिंक नीचे दे रहा हूँ, जिसने कॉल ज्वाइन करनी हो करें, एक दो चीजें मैंने आपसे शेयर कर दी है। बकवास ये कर रहा था कि उलमाए बरेलवी ने अंग्रेज के साथ जिहाद को हराम करा दिया, एक हवाला भी नहीं पेश कर सका, न कर सकता है, और मेरा चैलेंज है क्यामत की सुबह तक भी नहीं कर सकेगा। अल्लामा फजले खैराबादी 1857 की तहरीक में इतना मशहूर नाम, वो कौन थे? वो हमारे काबिर थे। अंग्रेज ने क्या उनके साथ जुल्म ढाए, क्या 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 तो बंद की सोबतें उन्हें बर्दाश्त करनी पड़ी। और ये बकवास कर रहा था कि 1857 की जो जंग आजादी हुई है वो गलत हुई है, और वो उसके अंदर अंग्रेज का कोई कसूर नहीं था, और मुझसे दलील मांग रहा है। मैं ज्यादा दूर नहीं जाता, तो इस टाइम ये गूगल का ये विकीपीडिया ही अगर शेयर कर खाता हूं, ताकि 1857 की जंग आजादी के असबाब इंसाइक्लोपीडिया से जो हमें मिलते हैं वो ये है कि हिंदुस्तानियों की अंग्रेज के खिलाफ, अंग्रेजों ने अमूमन इसके दो असबाब बयान किए जाते हैं। अव्वल ये कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने हिंदुस्तान के तमाम सूबे और कई रियासतें यके बाद दीगरे अपनी हुकूमत में शामिल कर ली थी, जिसकी वजह से हिंदुस्तानियों के दिल में कंपनी के मुतालिक शकूक पैदा हो गए। दोम ये, इन दिनों जो कारतूस फौजियों को दिए जाते थे वो आम ख्याल के मुताबिक सुअर और गाय की चर्बी से आलूदा थे, और इन्हें बंदूकों में डालने से बेशतर दांतों से काटना पड़ता था। हिंदुओं और मुसलमान फौजी सिपाहियों ने इसे सिर्फ हिंदुओं ने मजहब के मुनाफी समझा, और इनमें खलबली मच गई। जिन सिपाहियों ने इन कारतूसों को इस्तेमाल करने से इनकार कर दिया, उनकी फौजी वर्दियां उतार कर उन्हें बेड़ियां पहना दी गई। उन कैदियों में बहुत से ऐसे थे जिन्होंने अंग्रेज की खातिर बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी थी, हालांकि उन्होंने अंग्रेज की खातिर
ये विकिपीडिया कह रहा, बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी थी लेकिन अंग्रेज की बात मानने से इनकार किया, तो अंग्रेज ने क्या किया, उनकी वर्दियां भी उतरवा दी और फिर उनके साथ उन्हें कैदोबंद की सोबतें भी बर्दाश्त करनी पड़ी। मिर्जा कादियानी अंग्रेज का एजेंट था, हम सारी जिंदगी यही कहते रहते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज हमें बगैर किसी दलील के ये साबित खुद ही कर गया अब्दुल कादिर मुल्क कि मिर्जा कादियानी अंग्रेज का एजेंट था और अंग्रेज की चापलूसी करता रहा। अच्छा, उसी से मुतलिक चंद हवाला जात रहते थे, वो भी आपके गोश गुजार करने हैं ताकि वो आज की स्ट्रीम का हिस्सा बन जाए और आप हजरात उनको सेव कर लें ताकि आइंदा कभी अंग्रेज का एजेंट था मिर्जाई अंग्रेज का वफादार फिरका। रूहानी खजाइन जिल्द 13 सफा नंबर 343 आम फिरकों में से और जान निसार यही नया फिरका है जिसके असूलों में से कोई असूल गवर्नमेंट के लिए खतरनाक नहीं। यह है इसकी बगैरती, यह है कादियानियों की बगैरती। यह देखें अंग्रेजों के टुकड़ों पे पलने वाले और अंग्रेजों के इशारों के असी किया कि नहीं किया, और उल्लू के पट्टे छोटा बच्चे से बच्चा, छोटा बच्चा भी जानता है इस बात को कि अंग्रेज ने हिंदुस्तान में मजालिम के पहाड़ ढाए। अच्छा जी, नजदीक इसके इसको कहना गाली नहीं है क्योंकि ये उलुओं वाली बातें कर रहा था। रूहानी खजाइन जिल 6 सफर नंबर 380 अब मिर्जा कादियानी क्या लिखता है, मोहसिन की बदख्वाही करना एक हरामी और बदकार आदमी का काम है। मोहसिन मतलब हुकूमत बरतानिया, ब्रिटिश गवर्नमेंट, मलका विक्टोरिया। मिर्जा कादियानी कह रहा है मलका विक्टोरिया की बदख्वाही करना एक हरामी और बदकार आदमी का काम है। अब यहाँ पूरे सब मुसलमानों को वो बदकार कह रहा है, और यार ज्यादा दूर ना जाओ, जो इस स्ट्रीम को इस टाइम देख रहे हैं उनको तो कम अज कम बदकार कह रहा है, हालांकि खुद बदकार और हम साबी का नशिस्त में साबित कर चुके हैं कि मिर्जा कादियानी जो है नुतफा हराम था। और ये अगला हवाला बड़ा मज़ेदार है, एक लफज मैं खैर उसे इस्तेमाल तो नहीं करूँगा कि मिर्जा कादियानी को दिन में 100 दफ़ा कज़ाए हाजत के लिए जाना पड़ता था, पखाने के लिए जाना पड़ता था, हर बात में मिर्जा कादियानी का पखाना शामिल होता था, कोई भी काम हो मिर्जा कादियानी का पखाना उसमें लाजमी शामिल होता है। अब अंग्रेज की इतनी फरमाबरदारी की कि मिर्जा कादियानी को पखाना भी अंग्रेजी आने लग पड़ा। वाह वाह, बड़ा फनी सा हवाला है, यह हवाला आपने लाजमी देख रहा है। खतूत इमाम बनाम गुलाम। अच्छा, इसका सफर नंबर 6 है, लिखा है पान और एक अंग्रेजी वजा का पखाना जो कि एक चौकी होती है और उसमें एक बर्तन होता है, उसकी कीमत मालूम नहीं, आप साथ ला दें, कीमत यहाँ से दे दी जाएगी, मुझे दुराने सर की बहुत शिद्दत से मर्ज हो गई है, पैरों पर बोझ देकर पखाना फिरने से मुझे सर को चक्कर आता है, इसलिए ऐसे पखाना की ज़रूरत पड़ गई है, अगर तशखीस साहब की दुकान में ऐसा पखाना हो तो ला दें। कौन सा पखाना मिर्जा कादियानी को चाहिए, एक अंग्रेजी वजा का पखाना। इस किस्म का उल्लू का पट्टा था कि इसके दिमाग में गलाजत के अलावा और कोई चीज़ मौजूद नहीं थी। पखाना भी मिर्जा कादियानी को जो दरकार होता था वो एक अंग्रेजी वजा का पखाना मिर्जा कादियानी को दरकार होता था। मोहम्मद रियाज साहब भाई, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। रियाज साहब आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा कट रही है, आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा कट रही है। बहरहाल चंद हवाला जात और भी हैं जो भी आप अभी आपसे शेयर कर रहे हैं। रियाज साहब आप ऐसे करें, अपना इंटरनेट रिफ्रेश करके आएँ, आपकी डिवाइस में कोई प्रॉब्लम है, वॉइस ब्रेक हो रही है। अच्छा जी, जी है जी, रूहानी खजाइन जल्द 15 सफ़ा नंबर 114 मिर्जा कादियानी लिखता है लिहाजा हर एक मुसलमान का ये फ़र्ज़ होना चाहिए कि इस गवर्नमेंट की सच्ची इताअत करे। अब इन उल्लू के पट्टों से बंदा पूछे कि जो फ़राइज़ हैं वो तो कुरान और हदीस से इस्तंबात किए जाते हैं, जो हमारी शरीयत इस्लामिया के फ़राइज़ हैं, जबकि मिर्जा कादियानी गवर्नमेंट की सच्ची इताअत को भी फ़र्ज़ करार दे रहा है। इस तरह के दर्जनों हवाला जात और पड़े हुए हैं, ये आपके सामने है। अगर अब कभी अब्दुल कादिर आया तो इंशाल्लाह ये तमाम हवाला जात दिखाऊँगा। और अब्दुल कादिर भाग गया है,
इस पर मैं यही कहूंगा कि होता है एक पल में खंडर दिल बसा हुआ, पानी भी मांगता नहीं मेरा डसा हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं लिंक दोबारा शेयर कर रहा हूं, किसी साथी ने आना हो, वो किसी साथी ने लाइव कॉल ज्वाइन करनी हो तो वो आ जाए। अभी कुछ देर और स्ट्रीम चलेगी, एक दो चीजें आपके गोश गुजार करनी है। अगर कोई साथी आते हैं कॉल के लिए तो मैं ले लूंगा, ये लिंक मैंने शेयर किया। अच्छा बारह, अच्छा अपने बाप दादा की मुसलमानों से गद्दारियों और अंग्रेज से वफादारियों पर नाजा नजर आता है। कई खुद को अंग्रेज का खुद काश्ता पौधा लिखकर खुशी से रक्स करता दिखाई देता है। कई फरंगी की हमायत और ताईद में किताबें लिखकर उन्हें बैरूनी ममालिक में भेजकर अपनी शख्सियत पर फख्र करता नजर आता है। कई मलका के गले का तवीज बनकर लहक रहा है। कई अंग्रेजी सल्तनत की हिफाजत के लिए खून बहा देने का ऐलान करके अपनी बहादुरी और शुजात की खुद साख्ता तारीख रकम कर रहा है। और कई अंग्रेजी हुकूमत के तहफ्फुज़ के लिए अपने चेले चांटों की फौज तैयार करके दरबारे फरंगी में अपनी कीमत में इजाफा कर रहा है। तो इस नंगे दीन और नंगे मिल्लत के बारे में यही कहा जा सकता है, हलाकत है आफरी इसकी हर एक बात, हलाकत है आफरी इसकी हर एक बात, इबारत किया इशारत किया अदारत किया। कादियानियों के ये ज़मीर फरोशी, वतन फरोशी, ईमान फरोशी, कौम फरोशी, गैरत फरोशी किसके लिए थी? आखिर ये किसके लिए थी, एक सवाल पैदा होता है। ये जाहिर है इसलिए थी कि कादियानियत और फरंगियत एक ही चीज़ के दो नाम हैं, दोनों का एक काम था, दोनों का एक सफ़र था, दोनों की एक मंजिल थी। और वह मंजिल वह सफ़र वो ये था कि कुर्रा अर्ज से इस्लाम और मुसलमानों का खात्मा किया जाए। सैयद हैदर अली अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, प्लीज़ आपका मैंने माइक म्यूट किया, एक वेट करें। और ये अगर पीछे आपने यूट्यूब पे से प्ले किया हुआ है प्ले किया हुआ है तो प्लीज़ ना ना शाह जी इसे यूट्यूब को बंद कर दें, मैं आपका माइक म्यूट करके आपको रख रहा हूँ यहाँ पे, और कुछ मैंने गुजारिशात अर्ज करनी है उसके बाद आपका माइक अनम्यूट करूँगा, आप यहाँ पे थोड़ी देर खामोश रहें। सामिन ग्रामी, अंग्रेज और मिर्जा कादियानी, इनमें एक सफाक कातिल था और दूसरा उसकी तैग जिफा, एक सितमगर तीर अंदाज था, दूसरा जहर से बुझा हुआ तीर, एक जहर साज था, दूसरा जहर फरोश, एक सांप था और दूसरा उसको पालने वाला। अलगर्ज अलमुख्तसर मैं यही कहूँगा कि एक चोर और दूसरा चोरों की अम्मा, चोरों की माँ, चोर और चोरों की माँ से ये चोर का एक बयान। ये चोर है मिर्जा कादियानी का बेटा मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद, इनका खलीफा सानी खलीफा जानी। ये लिखता है अलफजल अखबार का हवाला है, इसकी तखरीज में वक्त बाकी ना रहा, हवाला नोट कर ले, हवाला गलत नहीं होगा इंशाल्लाह। जिल्द 4 है सफ़ा नंबर 6, मुरखा 6 मार्च 1917 का अलफजल अखबार है। मिर्जा कादियानी का बेटा मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद लिखता है दीनी तौर पर हमारी जमात के जो ताल्लुकात गवर्नमेंट के साथ होने चाहिए उनको हजरत मसीह मूत अलैह शलवार ही सब कुछ बेहतर समझ सकते हैं, चनाचे आपने इसके मुतल्लिक खूब खोल खोल कर लिखा है, हत्ता के मैंने गवर्नमेंट की चोर की वफादारी, चोर की वफादारी चोर की माँ के साथ। सामने ग्रामी सवाल उठता है कि अंग्रेज ने यह खबीस पौधा किस लिए लगाया, इसकी आबियारी और इंतहाई निगहदाश्त क्यों की? तो उसका जवाब, उसका जवाब यह है कि ये अंग्रेज ने यह पौधा इसलिए लगाया कि हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत की जगह मिर्जा कादियानी की नबुव्वत चलाई जाए। अंग्रेज ने यह पौधा इसलिए लगाया कि इस्लाम की रफी शान इमारत को मस्मार करके खंडरात, इसके खंडरात पर कसरे कादियानियत तामीर किया जाए।
انگریز نے یہ پودا اس لیے لگایا کہ شجر اسلام کو قادیانی چوہوں کے نوکیلے اور تیکھے دانتوں سے کترایا جائے۔ انگریز نے یہ پودا اس لیے لگایا کہ مسلمانوں کو اسلام کی بجائے قادیانیت کی چھت کے نیچے لایا جائے۔ انگریز نے یہ پودا اس لیے لگایا کہ مسلمانوں کی ملی وحدت کو پارا پارا کیا جائے۔ انگریز نے یہ پودا اس لیے لگایا کہ ہندوستان میں اسلامی اور آزادی کی تحریکوں کو کچلا جا سکے۔ انگریز نے یہ پودا اس لیے لگایا کہ مسلمانوں کو کفر سے برسر پیکار ہونے کی بجائے آپس میں لڑانے میں مصروف کیا جائے۔ انگریز نے یہ پودا اس لیے لگایا کہ مختلف فرقوں کو دست و گریبا کیا جائے اور مزید نئے نئے فرقے بنائے جائیں۔ انگریز نے یہ پودا اس لیے لگایا کہ ممانعت جہاد کی تعلیم کو سر عام کیا جائے۔ انگریز نے یہ پودا اس لیے لگایا کہ ہندوستان میں توہین رسالت کی فضا پیدا کی جائے۔ انگریز نے یہ پودا اس لیے لگایا کہ ہندوستان کے مختلف مسلمان ممالک میں، دنیا کے مختلف مسلمان ممالک میں قادیانیوں کو مسلمان ظاہر کر کے حکومت کے اہم عہدوں پر بٹھایا جائے اور ان کی جاسوسی سے اہم ملکی راز حاصل کیے جائے۔ انگریز نے یہ پودا اس لیے لگایا کہ نو مسلمین جو عیسائیت جو کے نام پر قادیانیت کی دعوت دی جائے اور انہیں مسلمان کے نام پر قادیانی بنایا جائے۔ انگریز نے یہ پودا اس لیے لگایا کہ پوری دنیا میں اسلام کی نمائندگی قادیانیت کے سپرد کی جائے۔ میرے دوستو، میرے مسلمان بھائیوں، اے قوم حجاز، آج بھی عالم کفر اور قادیانی اپنے ان اہداف پر بھرپور کام کر رہے ہیں اور اپنی منزل حاصل کرنے کے لیے تڑپ رہے ہیں۔ ان کا حصول منزل کیا ہے؟ ان کا حصول منزل کیا ہے؟ ان کا حصول منزل جان کر اس کے تصور سے ہی جسم تھر تھرا اٹھتا ہے، روح کانپ جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں، یہ ساری تشویشناک صورتحال میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، اس پر آپ کی اب تشویش اور تڑپ دیکھنا چاہتا ہوں۔ تیری آنکھ کو آزمانا پڑا، مجھے قصہ غم سنانا پڑا، اور نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے مسلمانوں، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے مسلمانوں، تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ یہ کچھ قصہ غم ہے جو آپ کو سنایا کہ آج ایک قادیانی ہمارے اس پلیٹ فارم پہ آیا، سامنے بیٹھ کر وہ علل اعلان انگریز کی اطاعت پر، انگریز کی وفاداریوں پر دندناتا پھر رہا، جھپکے ڈالتا پھر رہا، لیکن ہمیں توفیق نہیں ہے کہ ان کے خلاف کچھ بولے۔ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، مختلف مسلطیں ہمیں آڑے آئی ہوئی ہیں، ہم بس شاباش کہہ سکتے ہیں جو ختم نبوت کا کام کر رہے ہیں، لیکن میں دعا کرتا ہوں ہمارے یہ تمام ساتھی بھی ختم نبوت کا کام کرنے والے بن جائیں۔ کاشف بھائی موجود ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کو کہتے ہیں انگریز کی گود میں بیٹھ کے بینیفٹس لینا۔ جو انگریز کا کھاتا ہے، وہ آپ نے سنا ہوگا سب نے کہ بندہ جس کا کھاتا ہے اسی کے گن گاتا ہے، تو یہ تو بچپن سے جس کا کھا رہے ہیں انہوں نے اسی کے گن گانے ہیں۔ اچھا، یہ آپ کو یہ بتا رہا تھا بڑے شوق سے کہ جو افغانستان میں جو وہ رشین فیڈریشن فوجیں آ گئی تھیں، تو وہ انہوں نے جو ہے وہ اس لیے وہاں افغانیوں کو پیسہ دیا کہ وہ اپنی مسجدیں بچائیں۔ نہیں، عبد القادر، اتنی تمہاری آنکھیں بند نہیں ہیں، اتنی چنی منی آنکھوں سے نہ اور کان کھول کے یہ بات سن لو، وہ اس لیے نہیں تھا۔ انگریز نے افغان کو پیسہ اس لیے دیا تھا کہ وہ ان رشین فیڈریشن والوں کو مار مار کے یہاں سے بھاگ کے نکالیں۔ ان کو پتا تھا کہ ہمارے فوجی وہاں مار کھا جائیں گے، جبکہ یہ یہاں کے جفا کش نوجوان ہیں، مسلمان ہیں۔ یہ جب ان کو دین کا اور قرآن کا ہم کہیں گے کہ تمہارے قرآن اور تمہاری مسجدوں کے ساتھ یہ کر رہے ہیں، تو آپ کو تو عبد القادر اس بات کا شاید علم ہے کہ نہیں، مسلمان کے لیے، ایک عام مسلمان کی بات کر رہا ہوں میں، چاہے وہ پانچ وقت کی نماز نہ پڑھتا ہو، روزے نہ رکھتا ہو، زکات نہ دیتا ہو، لیکن اپنے دین پر، اپنے نبی پاک کی حرمت پر ایک آنچ نہیں آنے دیتا۔ میں ابھی یوٹیوب کے قوانین کا احترام کرتے ہوئے
اپنے جذبات پہ قابو کر رہا ہوں کہ ہمارے چینل کو اس کا کوئی نقصان نہ ہو جائے. میں اپنے جذبات کو اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھ کے آپ سے بات کر رہا ہوں. بھائی احمد رضا نے آپ سے بڑے کنٹرول بات کیا, حالانکہ بڑا ہم سب کو بھی غصہ تھا, احمد رضا بھائی کو بھی غصہ تھا جو آپ نے باتیں آج کی ہیں. خدا را اپنے کان کھولو, اپنی آنکھیں کھولو, چھوڑ دو یہ لبادہ, چھوڑ دو یہ جو تم چادریں وادریں پہن کے آتے ہو. پانچ وقت نماز پڑھو, اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو, نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی مانو. ان کے بعد نہ کوئی ذلی آئے گا نہ کوئی بروزی آئے گا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ایک پانچ چھ سال کے بچے سے بھی پوچھ کے دیکھ لو. کاشف بھائی آپ کی آواز کافی بریک ہو رہی ہے, ذرا کمنٹ میں مجھے کوئی بتائیں کیا یہ میرے انٹرنیٹ میں ایشو ہے جو مجھے بریک ہوئی جو ہے سنائی دے رہی ہے, یہ سب کو اسی طرح کی کافی کٹ کٹ کے آ رہی ہے. ذرا جلدی کمنٹ کیجیے گا. جی کاشف بھائی آپ اپنی بات جاری رکھیں, مجھے لگ رہا ہے میرے انٹرنیٹ میں ایشو ہے. جی احمد رضا بھائی بس میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہے, ہم لوگ انگریزوں کے ملک میں رہتے ہیں, انگریز ایک پینی نہیں چھوڑتا کسی کو, ایک پینی. بندہ بینیفٹ لے رہا ہو نا اس کے اوپر سے ہی وہ ٹیکس کاٹتے ہیں. میں آٹھ گھنٹے جاب کرتا رہا ہوں, آٹھ گھنٹے جاب, آٹھ گھنٹے دن میں جاب کر کے جو مجھے کیش ملتا تھا نا مہینے کے بعد, اس میں سے بھی 21% میرا ٹیکس کٹ جاتا تھا. تو بھائی یہ انگریز کسی کو ایک دوانی نہیں دیتا کبھی بھی, سوائے جب تک اس کا اپنا مفاد نہ ہو اس میں. تو آنکھیں کھولو, یہ چائنیز آنکھوں کو بند کرو, اپنی صحیح مسلمانی والی آنکھیں کھولو اور سچے دین اسلام پر آ جاؤ, اور لعنت بھیجو اس مرزے پہ. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانو, اور ان کے بعد نہ کوئی ذلی آئے گا نہ کوئی بروزی آئے گا. خدا کا واسطہ ہے ہمارا مقصد تمہیں باتیں کھول کھول کے سمجھانا ہے. احمد رضا بھائی نے ایک ایک حوالہ کھول کے تمہیں دکھا دیا, اب بھی تمہاری آنکھوں پہ اور تمہارے کانوں پہ اور تمہارے دلوں پر پردے ہیں, تو اللہ تعالیٰ یہ پردے دور کر سکتا ہے. جزاک اللہ احمد رضا بھائی, اللہ پاک آپ کو خوش رکھے, جزاک اللہ. آپ شیر ہیں شیر ماشاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ تعالیٰ تعدم آخر ہمیں بس دین کی خدمت کے لیے پسند فرما لے اور اپنی رضا کے مطابق دین. السلام علیکم سر. ایک منٹ شاہ جی, پلیز پلیز ایک منٹ. یہ کہہ رہا تھا کہ میں ثابت کروں کہ انگریز نے مظالم ڈائے یا نہ ڈائے, یہ تو وہ ہے روزے روشن کی ذرا بات. یہاں ثابت اس چیز کو کیا جاتا ہے کہ جس کے لیے دلیل کی ضرورت ہو, جو بلا دلیل ثابت ہو اسے ثابت نہیں کیا جاتا. اور یہ مرزا قادیانی کی مکاری, انگریز کے ساتھ وفاداری, دین اسلام کے ساتھ غداری, یہ تم لوگ چھپاتے ہو عوام الناس سے, اور یہ دکھانے کے لیے ہم یہاں موجود ہیں. جی شاہ جی آپ بات کریں, میں اپنا مائک میوٹ کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. تاجدار ختم نبوت زندہ باد, فتنہ قادیانیت و مرزائیت پہ لعنت بے شمار. ایک منٹ میں اپنا مائک میوٹ کرتا ہوں, آپ نے جو فرمانا فرما لے اس کے بعد نا میں آپ کو ریموو کر دوں گا, کیونکہ اگر میں اپنا مائک انمیوٹ رکھوں اور آپ بولیں ہم دونوں میں سے, مطلب دونوں کے مائک اگر انمیوٹ رہے نا سیم ٹائم تو آواز ریپیٹ ہوتی ہے, یہ آپ کے شاید کوئی ڈیوائس میں ایشو ہے, ہمیشہ اس طرح ہوتا ہے. تو بہرحال میں اپنا مائک میوٹ کر رہا ہوں. السلام علیکم. جی احمد رضا بھائی بات یہ ہے کہ اکثر و بیشتر میں آنے کی کوشش کرتا ہوں اسٹریم میں, لیکن کچھ نہ کچھ جو ہے پرابلم ہو ہی جاتی ہے. تو آج کا یہ جو آپ کا جو مناظرہ تھا میں سن رہا تھا, تو اس میں میں نے کچھ چیزیں نیچے لکھی بھی ہیں کہ انگریز جو ہے وہ ہندوستان کے اندر کتنی تعلیم کی ہے, اور بنیادی طور پہ جو ہے وہ ٹیپو سلطان جو سلطان فتح علی تھے ہمارے مسلمان سالار, تو ان سے انہوں نے حکومت چھینی تھی ہندوستان میں, اور اس کے بعد جو ہے وہ ہندوستان پہ قبضہ کیا تھا. تو اور اس میں یہ کہہ رہے تھے بریلوی علماء کرام, تو شاہ احمد نورانی صاحب کے والد صاحب جو ہیں وہ خود جو ہے وہ تحریک پاکستان کے جو ہے وہ سرگرم رکن تھے, اور انہوں نے اس کی حمایت کی تھی قائد اعظم کے ساتھ. تو یہی جو ہے وہ کافی ہے ہمارے لیے.
दूसरी बात यह है कि मुफ्ती मुबशर रजा साहब उस्ताद मोहतरम जो है वो कुछ दिन पहले किसी के अंदर एक शेख की जो है वो बता रहे थे जो उन्होंने उसकी सुनी के कादियानियत से जो अखराज किस तरह किया था उसका, तो उसके अंदर जो है जो उसका जो इंटरव्यू लिया गया था उसके अंदर उसने ये बात वाजे तौर पे ये बात कही थी कि कादियानी जो है पूरी दुनिया के अंदर जो है वो बरतानिया और अमेरिका और इनके एजेंट्स हैं और वहां पे उनकी जासूसी करते हैं और मुसलमान मालिक के अंदर जो है वो तकरीबी जो है कार्रवाईओं में जो है वो मसूफ अमल रहे हैं। तो ये अगर उसका वो इंटरव्यू सुन ले तो वही काफी है मेरा ख्याल में। तो बस मुझे आज जो है वो यही कहना था आपसे। तो जजाकुमुल्लाह खैर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जजाकल्लाह, बहुत शुक्रिया शाह जी, आप तशरीफ लाए। लेकिन गुजारिश है आप जब आए ना तो थोड़ा सा एक काम क्या करें, शायद आप ना साथ यूट्यूब पे भी आपने शो प्ले किया होता है वहाँ पे आप स्टॉप कर दिया करें, सिर्फ स्ट्रीम यार्ड पर फिर सुना करें, यहीं से ही आपको आवाज आएगी। क्योंकि जब साथ यूट्यूब पर भी चल रहा होता है तो फिर यहाँ पर डबलिंग हो रही होती है और हमें जी रियाज साहब, आपका इंटरनेट का मसला, इसलिए आवाज नहीं आ रही। जजाकल्लाह खैरन कसीरा तमाम दोस्तों का जो वक्त निकाल कर आए और बैठे यहाँ पर। फिर मैं आखिर में वही अर्ज कर दूं कि अब्दुल कादिर ने शुरू में सूरतुल हज की जो आयत पेश की है, आयत नंबर 39, मैं एक दफा दोबारा स्क्रीन शेयर करके आपको बता दूं ताकि आइंदा भी इस किस्म की कोई ड्रामेबाजी कादियानी मिर्ज़ाई के जिहाद हरा जिहाद पे अल्लाह मना करता है, जबकि आयत का अगर लफ्जी तर्जमा भी देख लिए उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातलून, अल्लाह तो किताल का हुक्म दे रहा है कि किताल करो और इजाजत दे रहा है जालिमों के साथ किताल करो, लेकिन ये उल्लू का पट्टा ऐसा है कि यहाँ आके नहीं अपनी ड्रामेबाजी कर रहा है। खैर, नेक्स्ट कॉलर एक और आ गया जी, इलियास राव साहब, अस्सलाम वालेकुम। इलियास साहब आपकी भी वॉइस ब्रेक हो रही है, पता नहीं मेरे इंटरनेट में मसला है या आप तमाम साथियों के इंटरनेट में मसला है। बहरहाल आखिर में दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपनी रजा के मुताबिक दीन का काम हमसे लेता रहे, तादम आखिर हमसे दीन का काम लेता रहे। और आखिर में बस यही अर्ज करूंगा कि तोड़ेंगे हर इकला तो हुकुल झूठे नबी का, तोड़ेंगे बार करेंगे और इस दौर में हो जुर्म अगर इश्क़ मोहम्मद, इस दौर में हो जुर्म अगर इश्क़ मोहम्मद, इस जुर्म का इकरार सरेदार करेंगे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।